ਬਾਹਰ ਪੰਪ 'ਤੇ ਰੁਕੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀਡੀਓ 'ਚ, ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਛੜ ਜੀ ਆਈ ਸੀ ਮੀਂਹ ਦੀ, ਅਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਡਰ ਸੀਗਾ ਮੀਂਹ ਆਉਣ ਦਾ। ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਈ ਹੋਰੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ, ਜਿਵੇਂ ਆਹ ਕੰਮ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸਾਰਾ, ਇਹ ਹੋਟਲ ਆ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਹੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਛੱਡਿਆ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਉਹ ਬਾਈ ਹੋਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਬਾਈ, ਆਹ ਮੱਛਰਦਾਨੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਹੋ ਜਾਓ। ਸੋ ਟੈਂਟ ਅਸੀਂ ਉੱਤੇ ਲਿਆਏ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੀਂਹ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਬਚਾ ਰਿਹਾ, ਵੈਸੇ ਆਇਆ ਨਹੀਂ, ਸਾਈਕਲ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਖੜਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਇੱਥੇ ਹੋਟਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ। ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਮਾਨ ਪੈਕ, ਫਿਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਡਾਰਕਨੈਸ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਤੂੰ ਬ੍ਰਾਈਟਨੈਸ ਦਿਖਾਉਂਦਾ। ਦੋਸਤੋ ਪੰਪ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ, ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਦੋਂ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਹੋਵੇ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਤੁਰੀਏ, ਵਾਈਫਾਈ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਪੰਪ 'ਤੇ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰੁਕਿਆ ਵਾਈਫਾਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਹੀ ਗਿਆ। ਸਹੀ ਗੱਲ, ਟਾਈਮ ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ? 6-9 ਹੋ ਗਏ, ਹਾਂ 6:30 ਤੱਕ ਉੱਤਰ ਆਏ। ਸੰਦੀਪ ਚਾਪੁਰ ਦੇ ਬੱਸ ਅੱਡੇ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ। ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮੋਸੇ ਖਾ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਰਾਤੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਖਾ ਲਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਾਂਹ ਜੰਗਲ ਨੇ ਦੋ, ਅਤੇ ਰਾਹ 'ਚ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪਿੰਡ ਬਣਨੇ ਵਾਲੇ ਕੁਝ ਦੇਸੀ ਚਿੜੀਆਂ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀਆਂ ਤਕਰੀਬਨ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੰਗਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ, ਅਤੇ ਇਹ ਰੋਡ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ, H01 ਰੋਡ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹਨੂੰ, ਮਹਿੰਦਰ ਰੋਡ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਮਹਿੰਦਰ ਬੀਰ ਵਿਕਰਮ ਦੇਵ ਸ਼ਾਹ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਰਾਜਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਰੋਡ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਟੈਂਡਰ ਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹਦਾ ਡਬਲ ਲੇਨ ਬਣੂੰਗਾ। ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਸੜਕ ਦੀ ਹਾਲਤ ਖਰਾਬ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਥੇ ਹਾਲੇ ਹੋਣਾ, ਚੌੜਾ ਕਰਨਗੇ ਫਿਰ ਰੋਡ ਪਾਉਣਗੇ ਉੱਤੇ। ਹਾਲੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅੰਬ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਅੰਬ ਤੋਂ ਪਰੇ ਜੰਗਲ ਆ। ਦੋਸਤੋ ਨੇਪਾਲ 'ਚ ਬਾਘ ਵੀ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਦੇਸ਼ ਆ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬਾਘਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਤੀ ਆ ਉਹ ਦੁੱਗਣੀ ਕਰ ਲਈ ਆ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਆ ਕੇ 121 ਬਾਘ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ 2022 ਦੇ ਅੰਕੜਿਆਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ 355 ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ, ਜਿਹਦੇ 'ਚੋਂ ਬਹੁ ਗਿਣਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬਾਘਾਂ ਦੀ ਉਹ ਬਾਰਦੀਆ ਅਤੇ ਚਿਤਵਨ 'ਚ ਆ, ਬਾਕੀ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਫਿਰਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਰੱਬ ਦੇ ਜੀ ਆ ਕਿਹਨੇ ਰੋਕਿਆ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਰੋਡ ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਖੜਕਾ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਰੋਡ ਸ਼ਾਂਤ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੜਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਸੁਨਸਾਨ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਦੋਂ ਚਾਂਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਇਹ ਫਿਰ ਫਿਰ ਦੱਸਣਾ, ਬਾਕੀ ਅੰਦਰ ਡੀਪ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਫੋਰੈਸਟ 'ਚ। ਬੜਾ ਜਿਹਾ ਖਿੱਚ ਲਈਏ, ਕਿਵੇਂ ਆ ਬੱਲੇ ਹੋ? ਆ ਦੇਖ ਪੈ ਗਏ, ਦੂਰੋਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਇਮਾਰਤ ਦੇ ਖੰਡਰ ਹੋਣ, ਪਰ ਇਹ ਲੱਕੜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁੱਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਢੇਰ ਲਾਏ ਹੋਏ ਬੜੇ ਬੜੇ। ਟਰਾਈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕਰਦੇ ਹੁਣ ਲੋਕ ਇੱਥੋਂ ਚੱਕਣ ਦੀਆਂ ਲੱਕੜਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਲਣ ਆਉਂਦੇ ਦਾ ਇਹ। ਪਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਚੌਂਕੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਫੌਜ ਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ।
ये जंगल 20 किलोमीटर लंबा, उस बाद सू पिंड टकरूगा एक पिंड टकर टाउन आ, उस बाद फिर एक जंगल आ, थोड़ा जहा पहाड़ी इलाका शुरू होने लग जाना है ठंडा। बिकॉज ऐसे हर दूजी गड्डी आ पिकअप की है। हाँ इतने कीड़िया दे कलोनिया देखो कि ने आ सामने एक, वो देखो किड्डी वड्डी कलोनी जगह जगह ते आ छोटी जी जिथे तक निगाह जाती उत्थे उत्थे कलोनी बसी हुई देख लो, जो बंदा दखल ना दे जानवर च ते वो किन्ने वधदे फुलदे आ, क्या ही बात है। ये इहनां दा घर साडा हुण शहरां च आ, ये डिजर्व करते हैं तो असी अमानता डिजर्व करते पत्थर दिया, साडा भी ये होंदा सी किसी टाइम देख लो। वाच देखते हैं एक मिनट, देखो जिवें असी अपने बड़े बड़े किले बना के रखते हैं पैलेस बना के रखते हैं उवें इन्हां दा पैलेस है, क्या बात है। ये अंदर पूरा जाल बिछा होना देखो जिवें गुफावां जी आउंदियां ने उवें बणिया होना सारा सिस्टम है। विकास खिच्ची यार फोटो, ओ तीन ओ चार ओ पांच छे इत्थे नूं भी सी छोटा जी ते ओ आ रख दे पिछे, चल भाई जंगली मैन। जंगल कि इदा खाने पीने वाली दुकाना बनिया हुई छोटी छोटिया, जिम्मे इतने फ्रूट बेच रहे हैं बाइक तो बिच बिच खोखे जे बने हुए थे नमकीन बिस्कुट चाह वाले ना, तो गड्डी रोक के लोग माड़ा मोटा जंगल देख लेंगे ना रिफ्रेजा हो जाते हैं क्योंकि लॉन्ग टूर वाली बसा चल दी इतनी ज़्यादा। जंगल टपद्या सारी निजगढ़ नगर पालिका आँदी है वार्ड नंबर 7 च बैठे इस बस अड्डे वधिया, इतों जी फीलिंग आँदी है पहाड़ी माहौल की आँदी है, जिवें तुसीं सामने भी देखोगे तो स्लोप जी दिसदी है गा, इतों मतलब तकरीबन विकास 50 किलोमीटर अगे जाके पहाड़ी इलाका शुरू हो जाना, चालू हो गया अच्छा। अच्छा कितना इसका क्षमता है रिकॉर्ड करने का, ये इसमें मिनट दिखाता है जैसे अभी 18 मिनट पड़ा है, वैसे ये 18.33 से शुरू हुआ है, हाँ ये मिनट अभी पड़ा है इसमें, वैसे ये इसमें 18 ही मिनट जमा है इसमें रिकॉर्ड होगा नहीं, अभी 18 मिनट बचा है बचा, वैसे 120 मिनट ये कर दूंगा। RAS 17% क्या चीज है ये, उसकी बैटरी है जी, ये बैटरी है 17% जमा इसको बैटरी है नहीं, फिर इसको चार्ज करना पड़ेगा, चार्ज साथ साथ में लगता रहता है, पावर बैंक है। अच्छा पावर बैंक में लगाई इसको चार्ज कीजिए फिर सुबह चलिए। मार के नेपाल पुलिस नाल गल्लां होना के चले हैं, आगे एक छोटा टाउन पौगा जो सामने सामने दिस रहा है, उस तो बाद फिर जंगल स्टार्ट है, इन्ना की जंगल आ 20 किलोमीटर का दुबारे तो फिर कहते चढ़ाइया शुरू हो जाए। पिछले ब्लॉगों में तुसीं नेपाल के ट्रेडिशनल घर देखे ने, हुण भी सानू किते किते देखण नू मिल रहे ने, बाकी कुछ लोगों ने ढा के पक्के कर लेने जिवें नाल नाल तुसीं देख रहे हो भी पक्कियां इमारतां ने, बिच बिच पुराने घर भी हैगे देखो 1 2 3 4 वो कबूतरां दा घर आ 5, विकास वीडियो बना रहा उहदी तुसीं उहदे व्लॉग च देख लो किवें दा कबूतरां दा घर, ते वो 6वां घर कबूतरां दे घर सारे घरां च तां नहीं पर
लोगों ने बनाए जरूर हुए ने जिमें वो देखो कच्चे घर देखे बनाए हाले निजगढ़ च ही फिरते हैं आ नदी सामने लाल बकैया वह नहीं हाले रुकी हुई है जो तो मीह आने फिर दड़ाड़ बगड़ा पानी इतों इधर गांह भी थोड़ा जहा इलाका निजगढ़ का फिर जंगल स्टार्ट है गांह सारा वही 18-19 किलोमीटर तो इतने थोड़ा जि रुकते हैं अंब ले सी अंब खाने इतने पैदल चलने वास्ते हर पुल से इदा अलग स्पेस बनी हुई है अलग लेन बनी हुई है साइकिल वाले भी इतनी चलाते पर साडा लगे ज़्यादा होने करके अभी नहीं चला सकते रास्ते से सानू मोटरसाइकिल गड्डिया ने रास्ते से जाना पैंदा लो जी चौंकी तो बाद दोबारे जंगल शुरू हो गया। इस जंगल का नाम है पारसा नैशनल पार्क। इतों शुरू हो गए 50 किलोमीटर तक सानू टकरूगा यार थोड़ा जहा हिस्सा सानू हटके चलाना पैना ये जंगल तो फिर दोबारे जाके जंगल में मिल जाएगा। पिकअप डिगी हुई है हेठले पासे इतों सड़क बननी है लिखा हुआ काठमांडू तराई मध्य मधेश दूतर मार्ग एक्सप्रेस वे। इतों एक्सप्रेस वे इस करके बना रहे ने काठमांडू नू क्योंकि ये जमा सजे बने सीधा चले जाइए असी इस साइड जमा सीधा काठमांडू आ एकदम सीधा तो जी वाट आ बहुत घट रह जानी आ नहीं तो घूम के जाना पेगा हम उत्ते 133 किलोमीटर है मेरे हिसाब ना रह जूगा 60-70 किलोमीटर रह जूगा सारा जो सीधा चले जाइए इधर तैयारियां तो हुई हुई ने देखो कद तक बनता चाली किलोमीटर का सफर किया दो जंगल पार किए हूँ इतने आराम कर रहे हैं इतों गांह अगला पिंड आऊँगा उत्थे खावे पीवेंगे फिर अगे वादे हैं कि टिकाणा देख के रुकेंगे हो तक दरख्तों देख रहे हैं की कहते हैं ये तकरीबन हर पिंड सू बोर्ड देखने मिलता इतना थोड़ा जहा बनाया होंगे बोर्ड के आले दुआले पिंड के लोग बैठे गप्पा छप्पा मारते होंगे या जे सफर करने वाले होंगे बस की उड़ीक करते होंगे
हर पिंड जाना रोटा है कितने कितने पेपर। दोस्तों पथलिया नगर पालिका च पहुंचे हैं, डिस्ट्रिक्ट बाड़ा पैंदी है, तो इतने जाके सानू हुण टी पॉइंट टकरिया जिहड़ा ये रास्ता जिहड़ा वीरगंज होके हुए वीरगंज नेपाल च ही आ गा फिर बिहार च वड़ जांदा, बिहार च रक्सौल पैंदा इहनू, ये रास्ता काठमांडू नूं जांदा। काठमांडू नूं जांदे हुए एक जगह होगी हटौड़ा, उत्थों असीं कट मारांगे शायद पहुँच जाइए हटौड़ा च, कोशिश करांगे। बाकी चलते हैं काठमांडू के राह ते। चलते हैं मोड़ ला। दोस्तों थानू एक नवी चीज़ दिखाने, पता नहीं पंजाब होंगी होनी है किसी जिले से नहीं, पर इतने जरूर हैगी। देखो पानी की टूटी के अगे मीटर लगे हुआ, सरकारी टूटी है शायद, तो मीटर की जिनी रीडिंग आती है जिन्हें आप मीटर क्यूब पानी फूकते हाँ वो हिसाब ना बिल आता। सो सहदा सहदा ही लोग पानी वरतते हैं, खुला पानी नहीं वरत सकते। यदा यह फायदा भी लोग जी पानी की बर्बादी नहीं करते क्योंकि उस हिसाब से पैसे भी देने पैदा। फिर ये भाई बहुत वधिया चीज़ लगी, वधिया चीज़ है हिसाब ना मार को। हाँ अपने लोग पिंड टूटिया खुले करते हैं, खुलिया भाई खुलिया। सानू नहीं क्या दोस्तों हिमाचल के पिंड की गल करते, पिछे पंप से रुके थी रेस्ट करना, हम दोबारे सफर चालू कर पौने तीन का समय होया, शायद पौने तीन या ढाई बजे हो गए। फिर दोबारे बोर्ड आया वेलकम टू पारसा नैशनल पार्क, जंगली जानवरों तो सतर्क रहो कहते। ठीक है जी, इधर तो शुरू होया है पारसा नैशनल पार्क, इधर न ज्यादा फैलिया होया। भागो अस्तित्व हमरो दायित्व, कहते जेड़ा बाघ की एग्जिस्टेंस आ बाघ की होंद आ वो साड़ा फर्ज आ, ऐ लिखा हुआ शायद। सड़क तो लीह बनी पई है टायरों की, इधर टायर उधर टायर, गब्बे वाला एरिया चक हुआ वा। गर्मी बहुत है, चढ़ाई आ गई हूँ तो गर्मी होर ज़्यादा महसूस होंगी है। सड़क के बच्चे एक नवी सड़क बनी हुई है जिसे उत्ते बस ट्राले ही चलते ने। बदल भाई फोन करके धुप तो आराम मिल गया, नहीं तो बहुत बुरा हाल करा हुआ जी, हवा भी चली जाती है पसीना भी सुकी जाता नाले, नज़ारे ना सैकल भी चलाई जाने, इदा का कुछ माहौल ना जाना। हाँ विकास लोटा दोस्तों पिंड अमलेखगंज पहुंचे सी, मंदिर का साइनबोर्ड देख के असी मंदिर च आए सी, इतने एक मुंडा जहा बैठा ही चला गया हूँ, तो उन्होंने पूछा भी रुक सकते हैं, हम तो वधिया हंगारा भरता कहते रुक जाओ कोई होर आके सू ना कहे भी चलो भाई इतो नहीं कोई होर आके पहला पुछता भी कितों है फलान ढूंढा ये इंडिया टूर कर रहे हो इन्हें माड़ा ही दसा भी आप इधर कहना आओ कैठो होंगे बैठो इधर तो बड़ी गल पखा लगे हुआ इतने यही साढ़े लिए स्वर्ग आ पूरा। मंदिर के नाल ही होटल उ परौंठे खाने आए भुख बहुत लगी हुई थी कुदरती मिल गई खा के परौंठा ही देखी मस्त है वेल है हाँ मैं नुकसानदायक नहीं है ना ये आया गद्दी है कैसे
आजा।